मालिक जल्दी निकालो, पानी अचानक से गर्म हो गया। तो क्या हुआ, अच्छी बात है ना। अच्छी क्या बात है, वो पीछे वाले ने पानी में मुड़ दिया है। ये ले गोटिया, ऐस कर। अरे तेरी तो, इसकी भी तो छोटी छोटी फैमिली होगी, छोटे छोटे बच्चे होंगे, उनका क्या होगा। अच्छा, नहीं खाना है क्या फिर। नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ उनका क्या होगा, उनको भी ले आते। चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक, चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक। 20 रुपए से ज्यादा नहीं दूंगा भाई साहब। मालिक, ओ मालिक, क्या हो गया तेरे को। वो देखो आपके लिए ऊपर वाला फ्लोर खाली है, आप भी आ जाओ, मन नहीं लग रहा मेरा।